जय भगवान। अब हम सीखेंगे मुद्रा का नाम है लिंग मुद्रा। ये लिंग मुद्रा करने टाइम में सभी उंगलियों को इकट्ठा करना है, उसको बंद कर लेंगे और अंगूठा बराबर ऊपर थम्स अप करेंगे, दूसरा अंगूठा से बराबर यहाँ एक दूसरे में जोड़ लेना है। ये होगी हमारी लिंग मुद्रा। तो हमें बार बार कफ कोल्ड होता है, लंग्स में प्रॉब्लम होता है या हमारा सांस फूलते रहता है, शरीर में पानी के प्रमाण ज़्यादा हो गया है, इसमें ये लंग्स मुद्रा काम करती है। ये दोनों हाथों से करनी होती है। पहला मेरा राइट फिंगर ऊपर थी, अब मैं पलट लूँगी। अब ऐसा कर दिया मैंने, तो अब राइट थम बीच में आ गया, उसको थम्स अप कर लिया और लेफ्ट का दोनों उंगलियों को इकट्ठा जोड़ लिया। ये हो गई हमारी आपकी लिंग मुद्रा। इसमें विंटर्स में ज़्यादातर करना चाहिए। कैलाश मानसरोवर यात्री वहाँ जहाँ आपका माइनस डिग्री ये होता है, तो माइनस डिग्री में भी ये करते हैं, ये लिंग मुद्रा करते हैं। 15-20 मिनट करेंगे तो आपको आपके शरीर में बहुत ज़्यादा उष्णता मालूम होती है, आपका शरीर में बराबर गर्मी बढ़ जाती है और विंटर के कारण जो कफ कोल्ड ज़्यादा प्रमाण में होता है उसको हम ठीक कर सकते हैं। हमारे कैलाश यात्री भी वहाँ कैलाश मानसरोवर पे ये मुद्रा करते हैं, जिनको उनको बहुत ज़्यादा लाभ होता है। इसकी एक विशेषता है कि ये मुद्रा आप जितनी टाइम करेंगे 15-20-45 मिनट तक कभी, और मुद्रा छोड़ने के बाद में कोई भी प्रवाही पानी पियो, छाछ पियो, ऐसा कोई भी जल ग्रहण करना ठीक रहता है। लिंग मुद्रा करते रहिए और माइनस डिग्री में भी आप स्वस्थ रहिए। विंटर से होने वाले कफ कोल्ड को या कॉमन कफ कोल्ड कभी भी होता है, उससे आप स्वस्थ रहिए, ये आपको मदद करेगा। जय भगवान। थैंक यू।